आज खेत से देसी ककड़ी तोड़ के लेके आए और वो बढ़िया से मजे से खाई। तो जय श्री राम जी की। तो आज उठ के ना देखो मैं रेडी हो जाता हूँ। जैसे कि आज कल श्राद्ध चल रहे हैं, तो आज हमारे घर पे श्राद्ध था। तो सबसे पहले कान्हा जी को और राधे कृष्णा को राधे भोग मित्रों। लगाया खीर का। और आप राधे लोग भी कमेंट में राधे राधे लिखना। फिर मैंने भी बढ़िया से बैठ के आराम से खीर का और पूरी सब्जी का एंजॉय किया। फिर नाना जी खेत में जा रहे थे तो बोले जल्दी से स्कूटी निकालते। फिर मैंने स्कूटी निकाल के नाना जी से बाय किया। राम राम भाई सारा ने। नाना जी से बाय करके मैं आराम से सो गया। नाना जी हमारे लिए इतनी बढ़िया वाली ये लेके आए थे। और फिर माँ ने जल्दी से इसको छील के अच्छे से कट कर दिया सा एक एक पीस इसमें। और ये हमारे कट के रेडी हो गए थे। फिर इसका बीज हटा के जब इसको मैंने फर्स्ट टाइम पहली बार ही ट्राई कर रहा हूँ, जो कि ककड़ी की तरह ही लग रही थी और जो खाने में बहुत ही ज्यादा मजेदार भी थी। माँ को भी खिलाई। राधे राधे, हर हर महादेव।